क्या आप जानते हैं हाथी बच्चे को जन्म कैसे देते हैं? आपको बता दें, फीमेल एलिफेंट का प्रेगनेंसी टाइम 22 महीनों का होता है। जब इनके 22 महीने पूरे हो जाते हैं तो यह अकेली और शांत जगह पर चली जाती है। यह एक ऐसा इन्वायरमेंट खोजती है जहां कोई भी खतरा बिल्कुल भी ना हो। उसके बाद लिवर पीरियड आता है, जिसमें ग्रुप की सभी बूढ़ी फीमेल एलिफेंट जिनके पास तजुर्बा होता है वो इसे सपोर्ट करने आ जाते हैं। जब फीमेल एलिफेंट बच्चे को जन्म देती है तो सबसे पहले सूंड बाहर आता है, क्योंकि बेबी एलिफेंट काफी हेवी होता है। जन्म के टाइम ही इसका वजन 100 किलो तक का हो सकता है। उसके बाद फीमेल एलिफेंट अपने बच्चे को खड़ा करना चाहती है।